एक शांत राज्य में सर लियो नाम का एक बहादुर नायक और उसकी दोस्त ट्रिक्सी नाम की एक शरारती परी रहते थे। एक दिन दुष्ट ट्रोल ग्रम्बल ने गांव पर हमला कर दिया और राज्य का सुनहरा मुकुट चुरा लिया। राजा ने सर लियो को मुकुट वापस लाने का आदेश दिया। सर लियो और ट्रिक्सी ग्रम्बल की गुफा की ओर चल पड़े, जो एक पुराने पुल के नीचे थी। ट्रोल बहुत बड़ा और ताकतवर था, लेकिन बुद्धिमान नहीं था। ट्रिक्सी ने अपना जादुई पाउडर फेंका, जिससे ग्रम्बल को जोरदार छींकें आने लगी। जब ट्रोल व्यस्त था, सर लियो ने मुकुट पकड़ लिया, लेकिन लड़ने के बजाय सर लियो ने एक चतुर योजना बनाई। उसने ग्रम्बल को एक सौदा दिया, अगर वह मुकुट वापस कर देगा तो गांव वाले उसे शलजम की स्वादिष्ट सब्जी ग्रम्बल की पसंदीदा देंगे। ट्रोल मान गया और शांति वापस आ गई। सीख: कभी कभी लड़ाई से ज्यादा अच्छा काम दयालुता और चतुराई से होता है। राज्य में खुशियां मनाई गईं और ग्रम्बल भी अब कभी कभी दोस्ताना व्यवहार करने लगा, बस उसे समय पर शलजम की सब्जी मिलती रहे।